दोस्तों जंगल की दुनिया में जानवर अपना दबदबा कायम करने के लिए एक दूसरे से भिड़ते रहते हैं। कभी शेर हाइना को मार देता है तो कभी हाइनास के ट्रैप में शेर फंस जाता है। जंगल अपने अंदर एक से बढ़कर एक भयानक जानवर बसाए हुए हैं। जब ये जानवर एक दूसरे से भिड़ते हैं तो एक खौफनाक मंजर देखने को मिलता है। और आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ही भयानक फाइट्स पर नजर डालने वाले हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। लेपर्ड वर्सेस वाइल्ड डॉग्स वर्सेस हाइना। एक लेपर्ड शिकार की फिराक में इम्पाला की इस टोली पर नजरें गराए बैठा था और बेहद ही फुर्ती के साथ लेपर्ड एक इम्पाला को अपने जबड़े में दबोच लेता है। लेपर्ड की मेहनत को ख़राब करने वाइल्ड डॉग्स की फौज आ जाता है और इम्पाला को लेपर्ड से छीन लेता है। इसी दौरान दो हाइनाज आकर वाइल्ड डॉग से इम्पाला को छीनने की कोशिश करता है। वाइल्ड डॉग्स भारी संख्या में होने की वजह से हाइनाज पर हमला करता है, जिसमें से एक हाइना तो भाग जाता है, लेकिन एक हाइना बुरी तरह से वाइल्ड डॉग के चंगुल में फंस जाता है। वाइल्ड डॉग्स बार बार हाइना पर हमला करता है और इसे जख्मी कर देता है। वाइल्ड डॉग्स और हाइना लड़ाई करने में इतने बिजी होते हैं कि इनको शिकार का ख्याल ही नहीं रहता। इसी मौके का फायदा उठाकर लेपर्ड इम्पाला को अपने जबड़े में दबोचकर तेजी से पेड़ में चढ़ जाता है, जहां वाइल्ड डॉग्स और हाइना दोनों ही नहीं जा सकता। जगुआर वर्सेस क्रोकोडाइल। यूं तो मगरमच्छ पानी में शान से रहता है, जहां हर जानवर इससे खौफ खाता है, लेकिन एक ऐसा जानवर है जो मगरमच्छ को उसी के इलाके में मात दे सकता है। जी हां, हम बात कर रहे हैं जगुआर की। इस क्लिप में एक जगुआर पानी में स्थित मगरमच्छ को अपनी तेज नज़रों से देख लेता है और परफेक्टली पानी में डाइव लगाकर क्रोकोडाइल को अपने जबड़े में दबोचकर पानी से बाहर ले आता है और इसका शिकार कर लेता है। जगुआर की इसी एटीट्यूड को देखकर मजा ही आ जाता है। टाइगर वर्सेस बियर। दोस्तों टाइगर दुनिया के सबसे खूंखार और एग्रेसिव जानवरों में से एक है। इस वीडियो में एक टाइगर भालू के इस बच्चे का शिकार करना चाहता था, लेकिन एक माँ अपने बच्चे के लिए कितना जज्बाती होता है ये तो आप सब जानते ही हैं। अपने बच्चे को बचाने के लिए भालू टाइगर के रास्ते में आ जाता है। टाइगर अपने नुकीले पंजे भालू के बदन में घुसा देता है, लेकिन भालू भी कुछ कम नहीं। भालू पूरी एग्रेशन के साथ टाइगर को हरा देता है और टाइगर वहां से डर के भाग जाता है। हाइनास वर्सेस लायन। दोस्तों यूं तो शेर जंगल का राजा है, लेकिन जब राजा अकेला हो और दुश्मन कई सारे तो राजा को भी घुटना टेकना पड़ता है। इस वीडियो में एक शेर शिकार की तलाश में जंगल में घूम रहा था। जंगल में घूमते घूमते शेर हाइना के इलाके में आ जाता है। हाइनास अपनी दुश्मनी निकालने के लिए पूरी टीम के साथ शेर पर हमला बोल देता है। शेर बेबस होकर उम्मीद खोने लगता है, लेकिन तभी एक और शेर आकर इसे बचा लेता है। दोस्तों ये थे एनिमल किंगडम के कुछ डेडलिएस्ट फाइट। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और कमेंट में जरूर लिखें कि आपको कौन सा पार्ट सबसे ज्यादा अच्छा लगा।